हेलो यूट्यूब। तो जैसा कि आप देख सकते हैं IRB ब्लॉग्स आपके लिए जावा स्टैंडर्ड क्लासिक पे काफ़ी वर्क कर चुका है। तो एक डिमांड चल रही थी चैनल पे कि इसका भैया साउंड के मामले में कि मतलब आउट DB किलर आउट साउंड। तो पहले इसका स्टेज 1 डायरेक्ट आपने सुना, मतलब नॉर्मल साउंड। फिर उसके बाद हमने DB किलर आउट की साउंड। अब हमने DB किलर इन करके एक तीसरी साउंड निकली है, सेकंड स्टेज साउंड, और वो बहुत ज़्यादा लाउड एज साउंड है। मतलब जावा की बहुत ज़्यादा लाउड साउंड, मतलब आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो आप इसका एक्सपीरियंस कीजिए और इसे चलाने में बड़ा मज़ा आ रहा है। तो इससे आप देख सकते हैं मतलब कितनी चीखती हुई सी आवाज़ है, एकदम मतलब कानों में पैनिकली आपको लगेगी ये कितनी चीखती हुई सी आवाज़ है गाड़ी की। तो ये ऑफिशियली जावा कंपनी में ही हुआ है ये सब, और शोरूम पे ही ये वर्क हो रहा है। तो जावा आपको 3 स्टेज देगी साउंड चूज़ करने की, फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज एंड थर्ड स्टेज। जो आपको पसंद करे आप अपनी बाइक को वैसा कस्टमाइज करा सकते हैं। तो जावा का ये बहुत अच्छा है। तो ये छोटा सा ब्लॉग था साउंड के लिए। तो आई होप आपको ये साउंड अच्छी लगी हो। आप इसमें तीन साउंड आपको मिलेंगी सुनने को, फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज एंड थर्ड स्टेज। ये थर्ड स्टेज है जो पैनिक है थोड़ी सी, बट मज़ेदार है। इंजॉय कीजिए राइड को अपनी। आई होप आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा हो। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। IRB ब्लॉग्स।